ये भाई कराची से हैं जी? अब्दुल समी नाम है। अस्सलाम वालेकुम, अब्दुल समी। अच्छा माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, मोहम्मद आरिस कुरैशी फ्रॉम कराची। अच्छा वेरी अस्सलाम गुड। वालेकुम, मुहिबुल्लाह खान फ्रॉम कराची। वेरी गुड। आप भाई हैं तीनों? नहीं, दोस्त है। दोस्त अच्छा अच्छा, मिल के प्लान बना के आए जी, हैं? जी। सिर्फ 3 या और भी हैं? बस तीन बस 3 ही है। अच्छा अच्छा। And every day आज 2-3 लोगों से मुलाकात है। see my bed, cause my prophet said so. I pray my sunnah, cause my prophet said so. Love the honor, cause my prophet said so. Said so. Said so. Thank you Allah for our prophet. His sunnahs are the only riches that we need. This is real success, profit with no interest. Then inshallah we rest. My Nabi, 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 my was the greatest man that ever lived, yeah. My Nabi, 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 my was the greatest man that ever lived, yeah. You are the one who teach me how to live my life. You show me the path to reach paradise. वीडियो बनाना गुनाह होता है। अच्छा, ये किसने कहा है आपको? किसने सिखाया? मेरे बाबा नहीं बनाते। अच्छा, क्या कहते हैं? कहते हैं वीडियो बनाना गुनाह है। अच्छा, हाँ। अच्छी वीडियो तो बना सकते हैं ना, हाँ। जिसमें अच्छी अच्छी बातें करें। हाँ, जैसे ऐसे वही सवाल तो। पूछें कि आप जहाज़ उड़ा सकते हो, ट्रेन चला सकते हो, ऐसे सवाल तो पूछ सकते हैं ना, है ना? ऐसे तो पूछ सकते हैं। हाँ, ये तो ठीक होता है। वीडियो नहीं बनाई मेरी। आपको कैसे पता मैं आपकी वीडियो बना रहा हूँ? ये मैंने देखा है अभी। वेरी शार्प, बड़ी शार्प हुआ मैं, है ना? आप क्लेवर हो माशाल्लाह। ये हर किसी से पता नहीं अजीब अजीब सवाल पूछते रहती है। आप कोई औरत देखेगी ना जिसने पर्दा नहीं किया होगा, आप पर्दा क्यों नहीं करती? पर्दा करना चाहिए। बहुत अच्छी बात है ये, वेरी गुड। आप पर्दा क्यों नहीं ये करती? बहुत अच्छी बात है। खुद घर में बहुत नकाब लगा कर फिरती रहती है। अच्छी बात है। देखो, अच्छे काम की तो प्रैक्टिस करनी चाहिए ना, घर में भी प्रैक्टिस करनी चाहिए। बहुत अच्छी बात है माशाल्लाह। हलीमा के 5 स्टार्स, पूरे 5 स्टार्स, वेरी गुड। और कोई क्वेश्चन आ रहा है आपके जहन में? आप चलाती हो बाइक, मोटरसाइकिल चलाती हो? नहीं, मेरी तो एक छोटी साइकिल रखी हुई। साइकिल चलाती हो सिर्फ? मेरी स्कूटर है। आप स्कूटर चलाते हो? पूरा लैपटॉप उठा के मार दिया था। पूरा लैपटॉप नहीं, हाँ पूरा नहीं, हाँ, आधा? पूरा नहीं, वो नकली का था। उसने उठा कर इसके यहाँ मारा। कहाँ मारा था आपको? हल्का सलमान चाचू ने क्या था? अब मैं थोड़ी जानते हैं। कोई बात नहीं, मैं समझ लूँगा। कोई चाचू थे, उन्होंने क्या कहा था? सलमान चाचू ने कहा था कि अपने आप से बात नहीं कर रहा। अच्छा, आपसे नाराज़ हो गए थे? आलिम है हमारे चाचू। माशाल्लाह माशाल्लाह। नहीं, उनको आलिम नहीं आता। अभी सही हो गया। मेरा भी यहाँ से लकड़ी से सर फटा था। देखिए यहाँ पे निशान। अल्लाह ताला आपको सेहत दे। मेरे भी यहाँ से फटा था। मेरे यहाँ पे अंगूठे पे लगी थी, मैं बेहोश हो गया था। बेहोश। मेरे भी सर बटन मेरे 2 बार फटा था। मेरे खमीज खून में हो रही थी पूरी। हॉस्पिटल लेकर भागे थे। गिरे थे कहीं से? जब हम छोटे हम लोग रोल खाएंगे, हमने बोलता आज वो रेस करते हैं, रोल खाने की कौन पहले खाते हैं। हम बोलते हैं, मैंने बोला मैं जीत गया। तो जैद बोल रहा था नहीं मैं जीतूँ। मैंने बोला नहीं मैं जीतूँ। मैं फिर जो है ना लकड़ी थी, वो लकड़ी यहाँ जाकर लगी। आप लोग अज़कार ज़रूर किया करें, सुबह और शाम के अज़कार पढ़ा करें, ठीक है? ज़्यादातर कुर्सी भी नहीं आती, मुझे कुछ नहीं आता। बेटा आपने लर्न करना है ना, आप लर्न करोगे तो आएंगे ना। आयतल कुर्सी आती है, आमना रसूल आती है, और तीनों को। वेरी गुड। माइक क्यों नहीं बोल रहा? बेटा माइक नहीं बोलता होता, इंसान बोलता होता है। जब इंसान बोलता है तो माइक उसको कैप्चर करता है, ठीक है? माइक क्यों नहीं है? माइक में आवाज़ क्यों नहीं जा रही? जा रही है बेटा, जा रही है। हेलो। अब आप जब रात को सोते हो तो अज़कार करके सोते हो? हेलो, मुझे जन्नत में जाना है। वेरी गुड। जब आप लोग रात को अज़कार करते हो तो ऊंचा किया करो ना, ताकि हलीमा को भी याद हो जाए, ठीक है? ठीक है। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम।
cause my prophet said so. I pray my sunnah, cause my prophet said so. Love the ummah, cause my prophet said so. बड़ा स्ट्रेंज एक्सपीरियंस हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। मक्का में भी अल्लाह ताला ने बारिश दिखाई है और मदीना में भी अभी थोड़ी देर पहले बारिश हुई है मगरिब के वक्त, और अमेजिंग फ़र्स्ट एक्सपीरियंस आई वुड से, सुभान अल्लाह। और सर्दी में भी ऐसा लग रहा है कि इजाफा हुआ है, जो कि ऑलरेडी थी। फजर और इशा के वक्त जो है बहुत ज़्यादा सर्दी हो जाती है। महंगी बहुत बेचते हैं, पता नहीं क्यों यार, अजीब बात। पाकिस्तान ज़्यादा महंगी है, वो बहुत महंगी है यहाँ पे। हालांकि अजीब बात है, पाकिस्तान में इंपोर्ट होती है लेकिन इस जगह पे ना ये ज़्यादा पता नहीं क्यों। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इंटरेस्टिंग बात बताऊँ, ये एक वेबसाइट है और ये वेबसाइट के में से उन्होंने तैयार किया है। वेबसाइट में दुरुस्तनी है। ओह अच्छा बिल्कुल, जैसे क्वेश्चन आंसर्स की बुक्स होती हैं। इबादत, तहारा, सलाह, जनाइज़, सौम, ज़कात, 5 इसमें उन्होंने जो है ना वो इकट्ठी कर दी है। सुभान अल्लाह, ब्यूटीफुल यार। और इसकी बहुत अच्छी बात है यार, ये वेबसाइट बहुत कमाल है। हाईली प्रेफर, जिस बंदे को अरबी आती है ना वो ये अद्दुर्रुस्सनिया ज़रूर चेक करें। इसमें आपके पास ना, अच्छा इन्होंने क्या किया, मुख्तलिफ ना इंसाइक्लोपीडियाज़ डाले में। हदीस अगर आपने चेक करनी है, उसका हुक्म वगैरह कि उस हदीस सही है ज़ईफ़ है, वो शुरुआत आपने अक़ीदे के बाब के ऊपर डिस्कशंस देखनी है। अच्छा, ख़ास तौर पर अगर आपने लेक्चर्स देने हैं ना, तो इनका पूरा एक इंसाइक्लोपीडिया जिसमें अखलाकियात के ऊपर है। आप टॉपिक लिखते हैं, उसके बाद पूरी डिटेल में पूरे लेक्चर्स बने हुए हैं विद एविडेंसेस, आप उसको डिलीवर कर सकते हैं। They also have a collection of Angelizia। ये तो दारुस्सलाम वाली सारी किताबें हैं। प्राइस कंपैरिजन हो सकता है वैसे। दारुस्सलाम just to let you know, The Last World, Dr. Al-Arifi, very good book on the। है मेरे पास। इस पे अपने क़रीम पता क्या कहते हैं? क्या? ना ये अभी इल्मी इस पे इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन चलें शेख वगैरह बताएंगे। अल्लाह कहते हैं इन्नल अबरार लफ़ी नईम, ये जुमला इस्मिया है, इसमें वक्त की कैद नहीं है। इस पे ये चीज़ लुज़ूम आती है कि वो नईम सिर्फ जन्नत में नहीं है, वलाकिन हादिहि दुनिया अन्नईम। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। और वो जन्नत दुनिया के अंदर कौन सी है? क़ाल इब्न तैमिया रहिमहुल्लाह। बेगम, मुझे तो लग रहा था कि आपने बेगम की बात करनी है, आपकी उधर से ही शुरू होती है और उधर ही। सो जी, जब मैं 2019 में यहाँ पे आया था राइट बिफोर कोविड इन दिसंबर, तो यहाँ पे जो यूनिवर्सिटी में लोकल ब्रदर्स पढ़ते हैं उनके साथ एक जगह पे खाना खाने के लिए गया था जिसका नाम था शिवाया अल बिलादी। वहीं पे इंशाल्लाह वी आर गोइंग अगेन। यादें भी ताज़ा होंगी और आई रिमेंबर कि उनका फूड भी अच्छा था। सो लेट्स गो अगेन। गीला गीला मदीना लाइक नेवर बिफोर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है ना, आपने दुआ की, गालिबन उसके अल्फाज ये हैं कि अल्लाह मदीना को भी उतना ब्लेसेड बना दे गालिबन जितना मक्का है। कुछ इस तरह का मफ़हूम है हदीस का। तो अल्हम्दुलिल्लाह मदीना क्यों नहीं किसी को पसंद हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिटी ऑफ द प्रॉफिट है अल्हम्दुलिल्लाह। बारिश हो गई तो और भी ज़्यादा हसीन हो गया। For all my cyclist friends, here are some cycles for you। शदीद रश है जी, छक और खचाखच भरा हुआ है और आई थिंक वी हैव टू वेट फॉर अ स्लॉट। या शेख ज़ीशान खालिद, कुल नाम नाम। ما الفرق بين قدام ونفس الطريق؟ ما قدام. قال هذا الشيخ إلى سائقنا قدام، وهو قال نفس الطريق. الفرق بين هو اللغة سلانج، لغة نحن فصحى إن شاء الله نتكلم في الفصحى ولكن عنهم أجمعين كلام عربية سلانجية، ولكن إن شاء الله فقط. وفي فصحى نحن نقول نفس الطريق، وفي عامية هم يقولون قدام ليس صحيح. ليس صحيح. صيام وكذلك فرح وسرور، والمتدين من تلقاه مبتسما حلوا كالنور، يسعى ليعمر دنياه وهو رقيق الطبع صبور. الإسلام سلام فينا يزرع فينا حب الناس، الإسلام سفينة حب يدفعها أجمل إحساس. ما أحلى الدنيا لو عشنا وجعلنا الإسلام أساس. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق
लास्ट टाइम भी जब मैं यहाँ पे आया था जी तो ये राइस खाए थे फार्म के साथ और द टेस्ट हैज़ चेंज्ड अ लॉट, बल्कि इस बार तो हम बहुत ही अच्छा टेस्ट था। अभी तक मैं जब से सऊदी अरेबिया में और जितने भी खाने खाए हैं, दिस वाज हैंड्स डाउन द बेस्ट डिनर यू नो सो फार। चावलों का भी एक यूनिक टेस्ट है। इट्स नॉट लाइक मंडीज रियली हैड इट्स ओन टेस्ट which is very good, very good. यार अब्दुल वकील भाई आपने क्या खिला दिया यार, अल्लाह ताला बरकत दे आपकी। ओए यार आपने जो है ना एक तो सुबह का नाश्ता किया हुआ था, सेकंड हमारा मील था और इतनी ज़बरदस्त चीज़ खिलाई। अगर आपने ज़्यादा लंच ना किया और स्किप किया और अच्छी चीज़ आ जाए ना फिर खाने में तो फिर आपके हाथ रुकते नहीं है असल में। इंशाल्लाह इस खाने से आप में एनर्जी आएगी और अच्छा व्लॉग बनेगा, लोग उससे फ़ायदा उठाएंगे। एनर्जी आ गई है लेकिन फ़िलहाल तो चलना मुश्किल हुआ है। तो अभी जी हम चल के 5 मिनट की मुसाफिर पे एक कहवा शॉप है, कहवा फ़र्क होता है वैसे थोड़ा सा भी, खैर डिस्कस करेंगे कभी। कहवा पीना जो है ना वो बड़ा ज़रूरी है इस वक्त ताकि थोड़ा मेटाबॉलिज्म हो सके, जो थ्रोट की सफाई हो सके, इट्स इम्पॉर्टेंट फॉर दैट। तो इंशाल्लाह वी आर वॉकिंग 5 मिनट्स टू गेट टू दैट कहवा इंशाल्लाह। ओके लेट्स सिट इनसाइड। कमाल के केबिन्स बने हुए हैं एंड जस्ट फॉर मशरूबात, फॉर कहवा जात माशाअल्लाह। गलत कर दिया यार, आपने हक नहीं अदा किया। चिल गिरेगा पीछे इसको नीचे शुरू करें और उमर भाई आपने भी स्लो डाला है यार, जस्ट द स्मेल। अल्लाह अकबर, इसमें शुगर नहीं है, इसमें शुगर नहीं है ना? नहीं यार तो मीठा कैसे है? मोरक्कन टी हम पी के इतना खुश होते थे, मुझे आज उसकी याद आई है। लेकिन वहाँ पे ना मोरक्कन टी है, मोरक्कन टी है मगरिब, इसमें ना पुदीने का एक पत्ता डाल के देते थे वो। अच्छा। और इतना मज़ा आता था, ये सब कुछ साफ कर देते। लेकिन मुझे समझ नहीं आ रही कि ये इसमें टेस्ट किस चीज़ का बन रहा है एग्जैक्टली। एक पत्ता नहीं डालते थे, सॉरी, पुदीने के अच्छे खासे पत्ते ऊपर तैयार होते थे। इसको मैं ही समझना चाह रहा हूँ, इसको मीठा किसने किया? मिंट ने, मेरा ख्याल है मिंट ने किया। यार कहवा में जनरली सावरनेस होती है थोड़ी। ये मोरक्कन खुद बना के देते थे यूं करके, मुझे हमें टहनी समेत डालते थे ऐसे करके। जो मैं घर में बनाता हूँ रोज़ से। ये बहुत छोटा कप है इसलिए मैं इसको आधा कर रहा हूँ। ऐसे वो अंदर डालते थे, 3 अच्छे खासे पत्ते होते थे। ये इसकी लुक है। ओके। इससे भी ज़्यादा मिंट होता है। जो भी है यार, बहरहाल टेस्ट है वेरी डिफरेंट कहवा। गले से पहले कुनाफे को गुजारे फिर कहवा। ये बात आपने बहुत मुनासिब कर दी है, बहुत मुनासिब। ऊपर से वो साफ करेगा, नीचे से हम गंदा करेंगे। किनारे वाला करेंगे। ये करोड़ी वाला आप क्यों नहीं खा रहे? कहवा थोड़ा सा कड़वा है बट इट इज़ द राइट कड़वा। इससे थोड़ा सा ज़्यादा होता ना तो हाँ अनप्लेजेंट होता था। कमाल यार माशाल्लाह, विदाउट एग्जैजरेशन। في الدين صلاة وصيام وكذلك فرح وسرور والمتدين من تلقاه Beautiful and strange house designs. Like it. وهو رقيق الطبع صبور الإسلام سلام فينا يزرع فينا حب الناس الإسلام سفينة حب। मेरे बैक साइड पे जी मदीना यूनिवर्सिटी है, मशहूर ज़माना। लास्ट टाइम जब मैं आया था यहाँ पे मदीना में तो आई ऑल्सो वेंट इनसाइड। आई रिमेंबर आई ऑल्सो फ्लू द ड्रोन। अभी हम इसके बाहर खड़े हैं वेटिंग फॉर द टैक्सी, क्योंकि हमें वो होटल वापस जाना है। हवाएं बहुत शदीद तेज़ चल रही हैं, शायद क्लाउड्स का कलर भी आपको नज़र आ रहा होगा। सख्त बारिश होने का इम्कान है, बल्कि कल तो थंडर स्टॉर्म्स हैं। सो वी हैव टू गेट बैक टू द होटल और कल इंशाल्लाह लेट्स सी कैसा मौसम होता है। वी विल स्टार्ट द डे इंशाल्लाह एंड कीप यू अलॉन्ग।